ये HP का लैपटॉप है। HP एनमी DV6 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह। चार्जर इसका प्लग इन किया तो ये चार्जिंग की इसकी लाइट जो है ना ये ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा। ठीक है, टोटल डेड कंडीशन है, किसी किस्म की कोई पावर की लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। ये HP का लैपटॉप है। HP एनमी DV6 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह। चार्जर इसका प्लग इन किया तो ये चार्जिंग की इसकी लाइट जो है ना ये ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा। ठीक है, टोटल डेड कंडीशन है, किसी किस्म की कोई पावर की लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया। तो चलें इसको ओपन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह। सबसे पहले इसकी ये बैटरी वगैरह उतार लेंगे। ठीक है, ये स्क्रू वगैरह ओपन करके इसके तो मदरबोर्ड इसका निकाल लेंगे बाहर। बिस्मिल्लाह। देखिए हार्ड आ गई है। ये इसका सीमोस है तो ये सीमोस उतार लेंगे। बिस्मिल्लाह। ये स्क्रू इसके ओपन हो गए सारे। तो अभी इसका ये कीबोर्ड वगैरह ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। ये कीबोर्ड ओपन हो गया। ये पावर बटन की स्ट्रिप है, ये कीबोर्ड और माउस की स्ट्रिप है। अब ये सी पैनल इसका ओपन कर लेंगे, टोटल बाहर निकाल लेंगे। लें जी, ये सी पैनल ओपन हो गया इसका। ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। इसकी अब सप्लाई वाला एरिया चेक कर लेंगे। ये चीज़ चेक करें, ये ब्लास्ट हुई हुई है, चेक कर रहे हैं, पहले चेंज हुई है ये। तो ये बोर्ड निकाल लेंगे बाहर। अब बोर्ड बाहर निकाल के तो फिर ही चेक होगा कि इसकी सप्लाई को क्या प्रॉब्लम है। ये कंट्रोलर है इसका। ये चार्जर इसका प्लग इन करता हूँ पहले मैं। चेक कर लेंगे ये गर्म वगैरह तो नहीं हो रहा। चलिए इसको बाहर निकाल लेंगे पहले। बाहर निकाल के तो फिर इसको वेरीफाई करेंगे। बिस्मिल्लाह। लें जी, ये बोर्ड आ गया बाहर। अभी इसका सप्लाई चेक कर लेंगे, सप्लाई वाला एरिया प्रॉब्लम किस एरिया में आ रही है ज़रा। तो बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये 19 वोल्ट इसके आ रहे हैं। ठीक है, लेकिन ये दूसरी साइड के ऊपर ये बोल्ट नहीं निकाल रहा। चेक कर रही। तो ये उठाएंगे इसको, क्योंकि ये मेन के ऊपर लगा हुआ है, इसके आगे कोई भी बोल्ट नहीं जा रहा। तो इसको जो है ना उतार के तो चेक करते हैं ये ख़राब है या क्या प्रॉब्लम है। ये नीचे से प्रिंट ब्रेक है इसका, इसको ओपन करते हैं पहले। बिस्मिल्लाह। ले जी, ये थोड़ा नीचे से थोड़ा सा प्रिंट था, प्रॉब्लम कर रहा था, जो कि साथ अटैच नहीं था। तो ये अच्छा हमने एंड चैनल है ये उतार के तो इसको प्रिंट वगैरह बना के दोबारा लगाया है। तो अब इसको चार्जर प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह। ये चार्जर प्लग इन किया, चेक कर रहे हैं, लाइट इसकी ऑन हो गई है, फ़ैन भी इसका ऑन हो गया है। ठीक है, अब इसको लगा के वेरीफाई करेंगे कि डिस्प्ले इसका आ रहा है या नहीं आ रहा। तो एक केसिंग में लगा लेंगे इसको। प्रॉब्लम मेन तो ही निकला है, जो भी प्रॉब्लम हुआ है, ब्लास्ट हुआ है या जो भी है, चेंज किया जिसने भी, लेकिन उसे प्रॉपर तरीके से ना ये लगाना नहीं आया या लगा नहीं उससे। तो चले इसको पैक करते हैं अभी।
बिस्मिल्लाह ने जी ये पैक की है, तो इसको टर्निंग ऑन किया हमने। ये चेक करें, ये डिस्प्ले इसका आ गया है। अब इसको प्रॉपर पैक करके इसका डिस्प्ले वगैरह मुकम्मल विंडो वगैरह इसकी रन करके तो इंशाल्लाह चेक करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये कंप्लीट पैक हो गया है। तो ये टर्निंग ऑन करते हैं इसको। ये ऑन हुआ, इसका डिस्प्ले आ गया, कि विंडो वगैरह भी रन हो रही है, तो बिल्कुल ओके हो गया। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।